पुराने वीडियो में जो आपने देखा था, ये गाड़ी आई थी हमारे पास रिपेयरिंग के लिए, ठीक है ना। तो इस गाड़ी को हमने देखो चार्ज कर दिया है, फुल चार्ज किया, ये गाड़ी पूरी चार्ज हो गई है और अब ये देखो परफेक्टली चल रही है। इसके अंदर जो फॉल्ट थी केवल और केवल ये 2 गियर ख़राब हो गए थे मोटर के, ठीक है ना। ये देखो क्रैक हो जाते हैं गियर, ये क्रैक हो गए थे दोनों के दोनों हमने बदल दिए हैं पूरे। ये गाड़ी पूरी पिकअप भी ले रही है और चल रही है परफेक्ट। ये देखो ये आपके सामने चल रही है, पूरा रोबोट भी बन रहा है और परफेक्टली काम कर रही है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार ज़रूर आप सेवा का मौका दें और हमारी शॉप पे आइए। आप कम से कम वाजिब से वाजिब दाम में आपकी कार, बाइक, टॉय जो भी चीज़ है, हेलीकॉप्टर, सब रिपेयरिंग होके आपको मिलेंगे।